अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज उस्मान सईद। आज एक और वीडियो के साथ। आज की जो वीडियो है मेरी वो है स्पेशली फॉर वेट लॉस। अगर आप वेट लॉस कर रहे हैं तो आपको कौन सी डाइट यूज करनी पड़ेगी जो आप इजीली परचेज भी कर सकते हो, आपके बजट में भी रहे और आपका वेट भी रिड्यूस हो। बिकॉज बहुत सारे ये क्वेश्चन आते हैं कि यार हम वेट डाइट पर तो गए हैं बट हमारा वेट नहीं लॉस हो रहा। तो उसकी भी मैं कुछ कंफ्यूजन जो भी है वो क्लियर करूंगा आपके इस वीडियो में, और साथ साथ आपको जो भी हो सकता है वो गाइड करूंगा, ताकि अगर आपको आज तक रिजल्ट्स नहीं मिले थे तो वो जो है इस वीडियो के बाद आपको मिलने शुरू हो जाए। और ये सारा कुछ जो है वो मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस और जो भी नॉलेज मेरे पास है मैं उसके बिहाफ पर आपके साथ शेयर करता हूँ। अगर किसी को वीडियोस नहीं पसंद आती या किसी को कोई इशू लगता है वीडियो में तो भाई फिर ये आपका है, मैं कुछ भी नहीं कह सकता उसमें। लेकिन चले हम टाइम वेस्ट किए बगैर अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग एंड सब्सक्राइब माय चैनल। और हाँ, जब आप वीडियो को कह रहा हूँ कि जब भी आप सब्सक्राइब करें बेल आइकन को जरूर प्रेस किया करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें। और इंस्टाग्राम पर जाकर आप मुझे मैसेज वगैरह कर सकते हैं और जो कुछ भी आपको पूछना हो वो वहां पर पूछें। बाय द वे, अब हम करते हैं अपना फुल डे ऑफ ईटिंग फॉर वेट लॉस। सबसे पहले आपने क्या करना है, जब भी आप वेट लॉस पर जाते हैं आपको मैं एक बात बता दूं जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है। वो क्या है मेरे भाई, 80% जो कॉन्सेप्ट है वो डाइट का है। अगर आप एक प्रॉपर डाइट लेना स्टार्ट कर देते हैं तो यकीन करें आप बगैर वर्कआउट किए भी ना अपना अच्छा खासा वेट लॉस कर सकते हैं। हमारे यहाँ क्या कॉन्सेप्ट होता है, भाई बस मुझे कुछ बता दो एक्सरसाइज के मैं वो कर लूं और मेरा वजन कम होना शुरू हो जाए। बस एक्सरसाइज से कुछ नहीं होता। उसकी एक मैं छोटी सी एग्जांपल यहाँ पर आपके साथ शेयर करूंगा कि अगर फॉर एग्जांपल एक दुकान है, उस दुकान में आप बाहर से कोई सामान मंगवाते हैं, यानी कि आपने ऑर्डर दिया होगा, वो ऑर्डर आ गया, अब वो स्टॉक में हो गया चेंज, अब वो स्टॉक वहां पर ही पड़ा हुआ है, आपने नया माल जो है वो ऑर्डर कर दिया, अब क्या होगा, वो स्टॉक हो जाएगा डबल। इसी तरह मेरे भाई जब तक आप वेट लॉस के, अगर आप इसको शिफ्ट करें अपने वेट लॉस वाली एग्जांपल पर, तो क्या होगा, जब आपने पहले से खा खा के अपना किया बेड़ा गर्क, अब जब वो आपका तोंद निकला इतनी, आप जगह जगह से बल्कि आपके हिप चले गए पिछले मोहल्ले तक, तो ये मसले पड़ जाते हैं। अब जब ये सारा कुछ हो गया, ये क्या है, ये आपका स्टॉक हो गया इकट्ठा। इकट्ठे का मतलब है कि अब आपके पास कैलोरीज बहुत ज्यादा क्वांटिटी में पड़े नहीं है। भाई जब तक कस्टमर नहीं आएगा आप किस तरह से माल उसको बेचेंगे, आपका कैसे स्टॉक जो है वो खत्म होगा। इसी तरह जब वो जो कैलोरीज आपने स्टोर करके रखी हैं उनको यूज नहीं करोगे तो वो कहां जाएंगी, वो यहीं पड़ी रहेंगी। या तो बम से बड़े होंगे या फिर आपके पेट बड़ा होगा, जो भी जहां जहां फैट आई हुई है ये मसला आएगा आपके साथ। तो भाई आपने क्या करना है, सबसे पहले अपने ऑर्डर को बंद करना है। इसी तरह आप जो कुछ भी खाते हैं उस खाने पीने को बंद कर देना है। लेकिन बंद करने का मतलब ये नहीं कि तुझे खाने ही छड़ दो, ये भी बीमारी में पड़ जाते हैं। और स्पेशली लड़कियों को ये बहुत वो है ना, मौत पड़ती है इससे खाने से। डाइटिंग पे जाना है, शादी पे या कोई भी मसला है, उन्होंने क्या करना है, फौरन खाना पीना बंद कर देना। ऐसा मत करें, आप अपने साथ बहुत ज्यादा नुकसान करती हैं। पर ये तो सारी एग्जांपल्स आपको समझाने के लिए मैंने बताई है। अब आप सबसे पहले क्या करोगे, कैलोरीज डेफिसिट में जाने का मतलब क्या होता है, पहले से खाना पीना कम कर देना। अब आपके लिए जो बेस्ट खाना है जो आपके वेट लॉस को जरूर कम करे, जो वेट को जरूर कम करेगा, और स्पेशली ये हर तरह के वेट पे अप्लाई हो सकता है। ये नहीं है कि अब 100 kg या 120 kg भी यानी कि सेम डाइट प्लान होगा, ऐसा नहीं होता। ये मैं आपके साथ एक एग्जांपल शेयर कर रहा हूं क्योंकि बहुत सारे जो उंगलियां करने आते हैं ना वो इस तरह के कमेंट्स करते हैं कि भाई तुमने ये कैसे कह दिया। तो मैं अपनी वीडियोस में ये सारा बार बार क्लियर करता हूं बिकॉज मैं एजुकेटेड हूं, मुझे पता है इस चीज का कि हर डाइट प्लान हर वेट पर अप्लाई नहीं होता। बट ये एग्जाम्पल है, आप इसको जरूर वो कर लें, आपका इससे फायदा हो जाएगा। और दूसरा, आपने अपना वेट लॉस या अपना वेट गेन आपने डाइट प्लान बनाना हो तो आप जो है मेरे हाउ टू काउंट कैलोरीज वाली वीडियो देख लें, आपका कॉन्सेप्ट हो जाएगा क्लियर। उसका लिंक मैं जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अब आपने करना क्या है, सबसे पहले आपने उठना मेरे भाई, आपने पीना है 1 गिलास पानी। अब वो 1 गिलास पानी अगर आप गर्म पिएंगे तो वो आपको सबसे ज्यादा फायदा देगा। किस फॉर्म में, आपका मेटाबॉलिज्म जो है वो हो जाएगा फास्ट। जब आपका मेटाबॉलिज्म फास्ट हो जाएगा तो ऑब्वियसली वो आपको वेट रिड्यूस करने में हेल्प करेगा। लेकिन आप ठंडा भी पानी पीते हैं तो कोई बात नहीं, खैर है। उसके बाद आपने क्या करना है, आपने करना है ब्रेकफास्ट। अब ब्रेकफास्ट में क्या किया जाएगा, आपके पास होने चाहिए ब्राउन ब्रेड और साथ में व्हाइट एग्स। आपने एग्स का जो है, अगर आप 3 अंडे लेते हो, होल एग्स लेते हो, उसमें से 2 की योक्स आप यूज कर लो, कुछ भी नहीं होगा। 2 की जर्दी खा लो, कुछ नहीं होने वाला। साथ में आप लो 3 से 4 ब्राउन ब्रेड के स्लाइस
और मेरे भाई 1 कप कॉफी का पी लो। कॉफी का 1 कप बनाओ और पी लो, ये होगा आपका ब्रेकफास्ट। उसके बाद जाना है आपने स्नैक मील पे। तो स्नैक मील में आपने क्या करना है, ग्रेप फ्रूट का आपने जूस पीना है। फ्रेश पियोगे तो ज्यादा बेनिफिट देगा, अदरवाइज जो आप शॉप्स वगैरह से भी लेके पी सकते हो, कोई मसला नहीं। देन आपने करना है लंच। अब जब लंच की बारी आ गई तो लंच में आपने क्या करना है, आपके पास होना चाहिए चिकन, लाजमी, बार बार मैं कह रहा हूं, चिकन या कोई भी प्रोटीन सोर्स को यूज करो, वरना आपको बहुत ज्यादा नुकसान होगा। आपने चिकन लेना है, उसके साथ आप एक सादी रोटी जो है आप खा सकते हैं, जिसको चपाती भी कहते हैं। एक चपाती लें, 100 ग्राम के से 150 ग्राम के करीब चिकन लें, आप ये खा लें बस। इससे और फिर हाँ सॉरी, सबसे ज्यादा बेस्ट ताकि मेटाबॉलिज्म और फास्ट हो, वो है हमारे पास यहाँ पर सैलेड। के आपने कोई भी जो भी आपको उस मौसम की सलाद मिले आप उसको यूज कर लो, ये हो जाएगा आपका लंच। फिर आपने एक्सरसाइज करने जाना है, तो एक्सरसाइज से पहले भी आपको कुछ ना कुछ चाहिए। तो भाई आपने आलू शालू नहीं खाने, आपने क्या करना, 3 से 4 खजूरें या फिर मैक्सिमम 2 बनाना आपने खा के वर्कआउट के लिए चले जाना है। और आपने जरूर खाने हैं, वरना आप पहले कैलोरीज डेफिसिट पे चल रहे हो, आपका ब्लड शुगर लेवल डाउन हुआ तो आप तो बेहोश हो जाओगे वर्कआउट करते हुए। बहरहाल ये हो गया हमारा प्री वर्कआउट तक। देन आगे पोस्ट वर्कआउट की बारी। अगर तो आप कोई सप्लीमेंट यूज नहीं करते तो फिर तो आपने क्या करना है, व्हाइट एग्स, अगेन 3 आपने व्हाइट एग्स लेने, और आप योग बिल्कुल यूज नहीं करना, एक भी योग आपने नहीं लेना, और साथ में आपने कोई कार्बोहाइड्रेट्स भी यूज नहीं करने, बस व्हाइट आपने एग्स यूज करने। उसके बाद आपने फिनिश। लास्ट पे आगे डिनर की बारी। अब डिनर में क्या किया जाएगा, तो देखो वेट लॉस करते हुए जो डिनर में सबसे बेस्ट है वो यही कि आप प्रोटीन लो, प्रोटीन के साथ थोड़ा सा भी कोई कार्बोहाइड्रेट वाली डाइट खा के सो जाओ। लाइक आप चिकन ले लो, चिकन के साथ आप जो है 1 रोटी या आधी रोटी खाकर सो जाए। कार्ब्स को लेना जरूर है बट लो क्वांटिटी में लेना। लेकिन आपके पास चिकन अवेलेबल नहीं है तो भाई फिर आपने क्या करना है, कोई भी लेग्यूम्स, यानी कि आपने चने की दाल, मूंग की दाल या इस तरह के कोई भी ऐसी चीजें जिनमें प्रोटीन की क्वांटिटी बड़ी ज्यादा होती है, आपने उसको यूज कर लेना। माना उसमें प्रोटीन कंप्लीट नहीं है बट प्रोटीन उसमें है, आपने चिकन से ऑलरेडी अपने अमीनो एसिड्स एग से पूरे कर लिए हुए, तो आप वहां पे वो भी आपके काम करेगी। बट तुझे कटोरी भर के नहीं खा लेनी, थोड़ी सी लेके अपना पेट भर के आपने सो जाना है। और ये वीडियो जब आपको आपके भाई की पसंद आए तो इसको लाइक जरूर करना, मुझे कमेंट करके बताना भी है, और इसी तरह ही मेरे साथ चैनल पर जुड़े रहें। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें।